मोर फास्ट ट्रेन जर्नी पाई मु बाहरी गली सकाळु सकाळु 7:20 सुधा जाई स्टेशन मार्कपुरा स्टेशन ले पहुँची गली। हेले ट्रेन 15 मिनट लेट थिला, तेणु ट्रेन को प्लाटफॉर्म रे वेट कली। ट्रेन आसवा पर ट्रेन ले चढ़ी गली, किंतु दुखर कथा होची सेठी सीट ही मिलला नहीं। एते परिमाण भिड़ थिला जे मते स्टैंडिंग ओवेशन ले जीवाकू पड़िला कटक पर्यंत। भाईंकर मुढ़ी मसला को देखी मो मुहरे पानी आसीगला, किंतु ट्रेन ले जेहेतु छिड़ा होगी जाऊँगी मुझे खाई पारि ना। शेष जाकि मुझे कटक स्टेशन ले ओह्लैली। ओह्लैला बर्तमान फास्ट मो पेट को शांत करने मु खोजिली कटक स्पेशल दहीबरा आलुदम। भाई पाखु कटक स्पेशल दहीबरा आलुदम खाई मन आत्मा को तृप्ति कली और पेट को शांति पली। देन मु बाहरी गली ऑटो खोजारे फास्ट राइड मोर जावाई। किछि बाट गलापर मते ऑटो मिलगला और मु बाहरी गली माँ कटक जनिक पाखक, किंतु ऑटो मते कौन कला अधा रास्तार छाड़ी चलीगला। मते किछि बाट चलने पड़ा। मुझे शेष जाई कटक जनिकर दर्शन कली, किंतु मोर असल जर्नी से स्टार्ट है 36 ରୁ 38 डिग्री खरा मध्य मत चलने पड़ा बहुत बड़ा। कारण ऑटोर फेयर एत अफोर्ड करने संभव नाला, तेणुक मो जर्नी स्टार्ट कली। जाना आम नेक्स्ट वीडियो रे।